आज देखें मैंने ज़बरदस्त यूरिया डाली है इसमें, तो देखते हैं क्या रिज़ल्ट आता है। वैसे आमतौर पर यूरिया डालता हूँ, तो इंशाल्लाह आफ्टर 1 वीक देखेंगे क्या रिज़ल्ट आता है। देखें घास बिल्कुल ख़राब हो गया, गल गया है, कलर भी चेंज हो गया। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक देखते हैं क्या रिज़ल्ट आएगा।